गुड इवनिंग, आई एम सुप्रिया फ्रॉम एनकेसी। 6 महीने हो चुके हैं मेरे यहाँ आए हुए। जब मैं यहाँ आई थी तो बस मुझे इतना पता था कि हमें इनका प्रिपरेशन करना है, उसके अलावा मुझे कुछ नहीं पता था। ना कुछ प्रिपरेशन थी कि क्या करना है, ना कोई आइडिया था कि कैसा होता है प्रिपरेशन। लेकिन जब मैं यहाँ आई तो यहाँ पे टीचर्स के गाइडेंस और जो भी यहाँ के मेम्बर्स हैं सबके हेल्प से अब मुझे पता चला है कि मतलब मुझे करना क्या है। मेरे अंदर बहुत सारे चेंजेस आए हैं कि कैसे प्रिपरेशन करना है। अब मुझे मेरी स्ट्रेटजी बन चुकी है कि अब 2024 नीट मुझे देना कैसे है। मेरे क्वेश्चन सॉल्व करने के तरीके में उस क्वेश्चन को मतलब देख के उसे मतलब कैसे सॉल्व करें, ये सब ऐसे बहुत सारे तरीके मैंने सीखे हैं। PYQ सॉल्व करने में भी अब मुझे कोई दिक्कत नहीं होती है। जो भी चैप्टर्स पढ़ाई होते हैं उसके साथ मैं उसके PYQ आराम से सॉल्व कर लेती हूँ। और जैसे कि और सब इंस्टीट्यूट के बारे में तो मुझे उतना नहीं पता था, लेकिन जब मैं आई तो मतलब बस लगा, मैंने सुना था कि हाँ ये इंस्टीट्यूट और सारे इंस्टीट्यूट से अलग है। लेकिन अब मैं ये सिर्फ फील कर पा रही हूँ कि सच में ये और सारे इंस्टीट्यूट से कैसे अलग है। यहाँ पे 24/7 आवर्स हमारे साथ हमारे फैकल्टीज रहते हैं। जब भी कोई डाउट हो तो हम लोग उनसे पूछ सकते हैं। और स्ट्रिक्टली हम लोग को सबको ये हमारे NKC का रूल है कि 6 आवर का हम लोग को सेल्फ स्टडी करना है। और रोज़ हम लोग लॉग बुक मेंटेन करते हैं, उसमें हमारे 6 आवर की स्टडी मेंटेन रहती है। और संडे को अप्रॉक्स 12-13 आवर की हमारी स्टडी होनी चाहिए। और ऐसे ही मेरी प्रिपरेशन अभी काफ़ी अच्छी चल रही है। होप सो कि 2024 में मैं नीट कर लूँगी। थैंक यू। Hello everyone, myself Ayushi, I'm from the first batch of NKC. NKC is introduced to us in 2022 and we are preparing for our NEET, and also some students are preparing for their JEE exams. Here, the main purpose for every student, also in fact every teacher, is just to clarify their competitive exams. And the level of competition here is not just for it's just for a whole India's students, and we are feeling the competition because we have our classmates who are very intelligent. So the level of intelligence of India's level, we can surely measure it. And from the day of beginning day, when I enter here, I was below average or average student, but now surely my level of solving the questions and the time management is better from the starting. I don't know how to prepare for the exam, I don't know what is NEET and how to prepare, but the guidance from the teachers helped me a lot. And here we are surely from we have many institutes in all over the India and all over the world, but they have guarantee for preparing the NEET, but here there is no distraction and mentally prepared students, for they have to only focus on their paper and 2024 best NEET. So we have one goal, one focus and no distraction, which give us more confirm or a more surety that we will get a better college from the other students in 2024. So my parents, and surely if you will visit here, you will also recommend to come and put your students with if you will visit here, you will surely admit your students or children here. Just in introduction to NKC, because here the whole environment is for just study. The environment of NKC center is totally fulfilled with the silence and no distraction of vehicles, any other what is happening in the world. The student will never be informed about it. He or she will only focus on his study. So you should be guaranteed, and you should surely be confirmed that your children will be the whatever goal he is
of her or his, he will achieve in 2024, like me. Thank you. हेलो, आई एम स्मृति फ्रॉम एनकेसी। मेरे आए हुए यहाँ 6 महीने हो चुके हैं और मैं इस पिछले 6 महीने से यहाँ पढ़ रही हूँ और यहाँ पर मैं नीट की प्रिपरेशन करने आई हूँ और यहाँ पर नीट की प्रिपरेशन में बहुत कुछ सीखने को मिला। जब मैं पहली बार आई थी तो मुझे नीट के बारे में सिर्फ ये पता था कि नीट होती है और इसमें कैसे एग्ज़ाम्स देने हैं, क्या करने हैं, किस तरह की स्ट्रेटजी होनी चाहिए, सिलेबस क्या है, बहुत कुछ से मैं अननोन थी। लेकिन यहाँ पर आकर मुझे सब कुछ पता चला और बहुत सारी चीज़ों के बारे में पता चला। हेलो, गुड इवनिंग, मैं सुरुचि भारती फ्रॉम एनकेसी जी फाउंडेशन। मैं यहाँ पे आके आया हुआ 6 मंथ हो गया है। मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि यहाँ पे जितनी अच्छी सुविधा मिली है पढ़ाई में, यहाँ के अलावा तो एक और कहीं तो गया नहीं हूँ, पर यहाँ पे आके मुझे लग रहा है क्या कि इतनी अच्छी व्यवस्था कहीं और नहीं होगी, क्योंकि यहाँ के फैकल्टीज जो है बहुत अच्छे से डाउट बताते हैं, वो बहुत प्यार से, लगता नहीं कि कोई और टीचर है हम टीचर से, मतलब बहुत अच्छे से बताते हैं। और फिर हमारे यहाँ के मैनेजमेंट लोग हैं जो सारे फैमिली मेम्बर की तरह से रहते हैं, जैसे कोई किसी का तबीयत खराब हुआ, कुछ भी हुआ तो हम लोग को अच्छे से मतलब डॉक्टर के पास ले जाना, ये सब बहुत अच्छा लगता है यहाँ पे आके, क्योंकि अपनापन फील होता है। ऐसा नहीं लगता है कि घर से मतलब बहुत दूर गए हैं या फिर पढ़ाई के लिए कहीं और चले गए हैं। यहाँ पे पढ़ाई भी अच्छे से होता है, अगर कुछ हुआ तो मतलब हम लोग के साथ सर लोग भी बहुत अच्छे से फेस्टिवल भी सेलिब्रेट करते हैं, तो बहुत अच्छा यहाँ पे लगता है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे बस पढ़ाई का माहौल, पढ़ाई के साथ साथ बहुत अच्छे से सारे कुछ होता है और शाम में स्पोर्ट्स भी होता है, तो ये भी थोड़ा अच्छा माइंड फ्रेश के लिए अच्छा होता है। तो फिर हम लोग के जो मैथ सर हैं काफ़ी अच्छे हैं, एकदम बहुत बहुत ज़्यादा अच्छे हैं और हम उनका एक्सप्लेन नहीं कर सकते हैं शब्दों में, बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। और सारे फैकल्टीज अच्छे हैं, तो बहुत अच्छे हैं सारे फैकल्टीज, मतलब मैथ सर तो मेरे फेवरेट हैं, हमको बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, तो सारे फैकल्टीज बाकी सारे अच्छे हैं। तो इसमें और आइए आप लोग भी देखिए, ये तो मेरे कहने से तो नहीं होगा, आप लोग आके देखिए कैसा है, बहुत अच्छा लगेगा आप लोग को यहाँ के, यहाँ पे आके सारे स्टूडेंट एक दूसरे के कम्पिटिटिव माहौल में रहते हैं, मतलब होता है सारे पढ़ाई के माहौल में एक दूसरे को हेल्प करते हैं, सब अच्छे से रहते हैं। थैंक यू। हेलो, आई एम दीपशिखा, आई एम फ्रॉम एनकेसी। मैं जब 9th और 10th में थी तो मेरा गोल सेट था कि मैं नीट 2024 को क्रैक करने वाली हूँ, बट मुझे पता नहीं था क्या कि नीट 2024 के लिए मुझे क्या से क्या मतलब करना पड़ेगा। जब मैं मतलब 10th दिया तो मुझे पता था क्या कि नीट करना है, लेकिन ये नहीं पता था कि 11th में इतना बड़ा इतना वास्ट सिलेबस पढ़ना पड़ता है और कैसे पढ़ना पड़ता है, इसका तो मुझे कुछ अंदाज़ा था ही नहीं। बट जब मैं एनकेसी आई तो मुझे पता चला कि यहाँ पर कितना मतलब नीट में कितना बड़ा टफ कॉम्पिटिशन है स्टूडेंट्स का और कितने मतलब एक्यूरेसी चाहिए, ये सब का मुझे कुछ पता नहीं था। और जब मुझे मतलब मेरे आए हुए 6 महीने हो गए और अब मुझे लगता है क्या कि मैं जब 9th और 10th में थी तो बस मेरा एक मतलब नीट 2024 बस नाम के लिए मैं अपने आप में रटते रहती थी, लेकिन मुझे उसके बारे में कुछ नहीं पता। यहाँ पर जब मतलब जब मैं इस 10th के बाद मई में आई तो फिर मुझे यहाँ के मतलब टीचर्स और बहुत सारे मतलब यहाँ पे हम लोगों को मोटिवेट करने के लिए इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, आईएएस, ये सब आते रहते हैं जो कि हम लोगों को बताते हैं कि कैसे पढ़ना चाहिए, क्या करना चाहिए और किस तरीके से प्रिपरेशन करना चाहिए। तो मुझे पता चला कि नीट में कैसे पढ़ा जाए, कैसे किया जाए ताकि नीट 2024 में हम लोगों को क्रैक कर मतलब 3 आवर्स जो एग्ज़ाम होता है उस लोगों को उनको हम लोग कैसे आराम से डील कर सके और नीट 2024 में एक 1 to 100 रैंक किस तरीके से ईजली अचीव कर सके, जिसके कारण हम लोगों का जो फ्यूचर होगा वो बहुत मतलब ब्राइट होगा।
तो ये सब का हम लोगों को कुछ नहीं पता था, बट जब हम लोग एनकेसी आए तो फिर यहाँ के टीचर्स लोग तो इतना मतलब पढ़ाने को कहें तो सुपर पढ़ाते, और यहाँ के जितने भी मतलब आते हैं वो हम लोगों को इतने अच्छे से मोटिवेट करते हैं कि मतलब हम लोगों का आधा मतलब डर ख़त्म हो जाता है, हम लोग के अंदर कॉन्फिडेंस लेवल पूरा 100% तक आ जाता है, जिसके कारण हम लोगों का पढ़ाई में कुछ डीमोटिवेटेड टाइप का फील नहीं होता है और हम लोग अपने मतलब गोल के लिए अच्छे से प्रिपरेशन कर पाते हैं यहाँ पर। और 6 आवर की पढ़ाई ये सब करना एकदम मैंडेटरी है, नो डिस्ट्रैक्शन ओनली पढ़ाई। और हम लोगों को हर एक हफ्ते मतलब टेस्ट एनालिसिस ये सब, टेस्ट तो मतलब 15 डेज पर होता है और हर एक मतलब टेस्ट के बाद एनालिसिस होता है, जिससे मतलब हम लोगों को बताया जाता है कि किस एरिया पे आपको वर्क करना चाहिए और किस एरिया को आप लोग को और अगर आप अच्छे से कर सकते हैं तो और कर लेना चाहिए, जिसके कारण हम लोगों की नीट की पढ़ाई बहुत अच्छे से हो रही है। और मुझे लगता है क्योंकि मैं अब यहाँ पर आने के बाद नीट 2024 को एकदम स्ट्रेटेजिकली ट्रैक कर पाऊँगी एंड आई विल गेट माई मच बेटर रैंक। थैंक यू।